सीन आज ये बनेगा ब्लॉग में स्पेशली कि मैं जा रहा हूँ गुजरात गांधीधाम से दिल्ली, और दिल्ली से जाऊँगा फिर मैं हरियाणा करनाल तरावड़ी, और मेरी ट्रेन आएगी 6:10 की मेरी ट्रेन आएगी दोस्तों। और अब से जो मेरा टिकट हुआ है वो ऐसी कोच में हुआ है कि ऐसी कोच की कुछ स्पेशलिस्ट क्या क्या इसमें क्वालिटी दी हुई है। और मैं अभी ब्लॉग बड़ा स्पेशलिस्ट होने वाला है, आपको पूरा ब्लॉग देखते रहिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ से लगभग पड़ता है 1100 किलोमीटर पड़ेगा दिल्ली गांधीधाम से। और दोस्तों मिनिमम अगर वहाँ पे हम पहुँचे तो कम से कम हमको लगता है पूरा 18-19 घंटा लगेगा। तो दोस्तों अभी देखते हैं 18-19 घंटे में ये ब्लॉग कितने मिनट का बनता है और कितने मिनट में हम लोग वहाँ पे पहुँचते हैं, मतलब कितने मिनट का ब्लॉग बनेगा और कैसे क्या होगा। दोस्तों आप मेरे साथ जुड़ते रहिए, ठीक है। पहले पूरा वीडियो देख लेना, बाद में कमेंट करना, सवाल पूछना जो कुछ आपको पूछना है, ठीक है दोस्तों। टिकट जो है वो S4 में हुआ है, ठीक है दोस्तों। अभी मैं खड़ा हूँ टैंकी के पास, अभी मैं जाऊँगा अंदर में और अंदर देखता हूँ मेरा सीट कहाँ पर कौन सा मिला है, ठीक है दोस्तों। मैं अभी कैमरा कंट्री करता, अभी मैं सब बोलता। ये मेरा सीट है, अभी अंधेरा हो रहा है, सब लोग सो रहे हैं और रात के 9 बज रहे हैं, तो वीडियो अभी ठीक ही नहीं आएगा। ये थोड़ा खिड़की का नज़ारा है, तुम देख दोस्तों सीट क्या हो रहा है अभी अंदर में, मतलब क्या है अंधेरा हो रहा है और सब लोग सो रहे हैं, रात के बज रहे हैं 10। तो खाना अलग हम लोग बना के रहे थे खाना, अभी मैं जा रहा हूँ अपने दोस्त के साथ वहाँ पे खाना खाऊँगा और मैं कल सुबह ब्लॉग बनाऊँगा बहुत अच्छा जो बनवाए अगले दिन सुबह में। दोस्तों सीन आज है, ट्रेन मेरी ये खड़ी है पीछे में। अभी मैं ट्रेन की जो है ना आपको पूरी मतलब खजब दूँगा शुरू से ही, जैसे मतलब मैं शुरू करूँगा पिछवाड़े से, ट्रेन के पीछे से और आगे तक के पैसे में मतलब कौन सा डिब्बा है। इसमें क्या है, पहले जनरल है, फिर स्लीपर है, फिर AC का, फिर इंजन का, फिर सामान का, पूरा में है। तो सबसे पहले मैं जाता हूँ पहले स्टार्टिंग वाले डिब्बे में और स्टार्टिंग शुरू करता हूँ जनरल से कि यहाँ अंदर का क्या हिसाब है। ये जनरल वो की है, ज़्यादा भीड़ हो रही है, ज़्यादा भीड़ है। ये जनरल की देखो क्या स्थिति हो रही है, कितनी भीड़ हो रही है। तो दोस्तों अंदर में तो ज़्यादा भीड़ है जनरल में कि यहाँ पे मतलब खड़ा होने जगह भी नहीं मिल पा रही है। मेरे ख्याल से टिकट बनता है 1100 किलोमीटर का, लगभग 350 रुपये टिकट है जनरल का, ठीक है। स्लीपर रिजर्वेशन डिब्बा तो दोस्तों कुछ स्लीपर का है। अभी में एक बंदा एक आराम से हो रहा है और एक बंदा ऊपर पड़ा है, तो ये स्लीपर का है। आप टिकट कितने का पूछता हूँ दोस्तों। अभी जनरल का तो हाल बड़ा बेहाल का क्या बेहाल है, बड़ी परेशानी है, इतनी ज़्यादा भीड़ है, इतनी ज़्यादा गर्मी है। तो इसके बाद अभी हम लोग आते हैं स्लीपर डिब्बे में। तो स्लीपर जो कि रिजर्वेशन है, मतलब एक बंदे का एक सीट आराम से सो के जाएगा। तो इसका टिकट तत्काल में हमारा होता है लगभग हिसाब लगा जाए तो 1100 का 630 रुपये टिकट होता है तत्काल में। और आप अगर वेटिंग करवाते हो तो वेटिंग का 500 रुपये टिकट होता है। और अब दोनों ट्रेन में रेस देखते कौन आगे जाती है।
ऐसी डिब्बा। इसको करता हूँ ओपन के तो ये मेरा ऐसे कोच आ गया। अब तुम देख रहे हो कितना शांति हो रहा है। कोच में सफ़र कर रहा हूँ मैं। दोस्तों अब तक के मैंने स्लीपर में सफ़र किया, जनरल में सफ़र किया है, स्लीपर में फर्स्ट बार कर रहा हूँ। लेकिन इस डिब्बे में बहुत मतलब अच्छा लग रहा है, क्योंकि एक ठंडा और शांति बाग, कोई भीड़ भड़क्का नहीं, कोई शोर शराबा नहीं, कोई धूल मिट्टी नहीं, कोई गर्मी नहीं, सिर्फ ठंडा ठंडा कूल कूल। बहुत अच्छा मज़ा आया। रात में सोया, रात सोने में बड़ा मज़ा आया। अभी मैं दूसरी सीट पे बैठा हूँ। मेरा सीट वो वाला था, आप देख सकते हो मेरा बैग उधर में रखा है। ये मेरा पूरा सीट था। रात बड़ा तो ये कुछ ऐसे कोच का ऐसा नज़ारा है। ये कुछ इस टाइप का सीट है, पर्दे वगैरह लग रहे हैं। ठीक है, अभी तो ओपन ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग दिल्ली पहुंचने वाले हैं। दिल्ली उतरूंगा मैं, दिल्ली का मैं बारे में थोड़ा ब्लॉग बनाऊंगा। और दोस्तों ऐसे जुड़ते रहिए, लाइक सब्सक्राइब आपसे बात में करते रहना वीडियो देखने के बाद। लेकिन ये वीडियो बड़ी है मैं आपके लिए, ठीक है दोस्तों। और मेरा टिकट था उस वाली ऐसे डिब्बे में, अब ये दूसरे डिब्बे में आऊँ। ये उससे थोड़ा ऊपर क्वालिटी में है, इससे थोड़ा टिकट ही महंगा है मेरे ख्याल से। लगभग अगर उसका टिकट 1730 का है तो इसका मेरे ख्याल से लगभग बैठेगा लगभग 17, 18, 19, लगभग 1900 या 2000 का टिकट बैठेगा इसका। इसमें थोड़ा VIP अच्छा सा है, खिड़की थोड़ा अच्छा है, पर्दे वगैरह कुछ मतलब अच्छी टाइम में दी हुई है। थोड़ा मैं आपको वीडियो घुमा दिखाता हूँ। आपको ले चलता हूँ उसके भी हाई क्वालिटी में, जो सबसे लास्ट है, सबसे VIP, सबसे प्यारा वो डिब्बा जो है, खास तौर पे फैमिली वालों के लिए बड़ा मस्त है। अभी मैं आपको चलता हूँ, आपको दिखाता हूँ नज़ारा। ठीक है, देखते रहिए मेरे साथ पूरा। ओके तो दोस्तों ये डिब्बा ये था वो स्पेशल इसमें कुछ ज़्यादा क्या है, ये फैमिली के लिए नंबर 1 नंबर फर्स्ट है। उसमें क्या कुछ पर्दे वगैरह लग रहे हैं ओपन बंद करने के लिए। और ये पूरा डिब्बा तुम देख सकते हो। और इसका टिकट 1100 किलोमीटर का बैठता है लगभग, मेरे ख्याल से उसका 17, 2000 तो इसके लगभग बैठेगा 2300 या 100 रुपये का टिकट बैठेगा इसका। दोस्तों एक बार आपको वीडियो घुमा के दिखाता हूँ, बड़ा मस्त नज़ारा है, बहुत अच्छा है। ओके तो दोस्तों इसमें कोई इस टाइप का नज़ारा है, पर्दे वगैरह लग रहे हैं और फैमिली टाइप के लिए बहुत अच्छा है। आपने देख लिया, अब मैं अभी जाता हूँ अपने, ठीक है ना। और कुछ बाहर का इस टाइप का ऐसा नज़ारा है, बड़ा स्पेशल आ रहा है। दिन के 2 बजे। तो दोस्तों अभी मेरे पीछे खड़ा है ये इंजन मेरी ट्रेन का, और मैं कोशिश करता हूँ अभी अंदर जाता हूँ और देखता हूँ अंदर की परमिशन मिलती है कि नहीं मिलती है। मेरा नहीं, मेरे आगे का ब्लॉग बनना एक बहुत ज़रूरी है। मैं देखना चाहता हूँ अपनी लाइफ में भी कि आगे का क्या नज़ारा है, क्या मज़ा है और आगे कैसे लगता है। इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा पूरी ब्लॉग बन जाए आगे का। ठीक है, एक बार मैं अंदर जाता हूँ, उनको बताता हूँ, सेट करता हूँ, ये मानते ही मानते देखते तुम्हारे भाई की बात दम है कि नहीं है। ठीक है तो थोड़ा बस देखते क्या होता है, अंदर जाके देखता हूँ। ठीक है हवाई जहाज भी देख लो।
ये वीडियो उनके लिए है, बहुत से हमारे भाई लोग अभी तक के जहाज़ की शक्ल तक के नहीं देखी है रियल में। तो किसको रियल में जहाज़ देखना है और आनंद लेना है तो गुड़गांव से पालमपुर से गुड़गांव के बीच सेंटर में ये आता है, तो आप वहाँ से बड़े प्यार से आसानी से देख सकते हो जहाज़ का नज़ारा। क्योंकि तुम्हारा भाई सोनू सेठी तो ऑलरेडी 4 बार बैठ चुका है फ्लाइट में। एक फ़ोटो ये है, दूसरा फ़ोटो ये है, तीसरा फ़ोटो ये है, चौथा फ़ोटो ये है, क्योंकि भाई 2 बार दुबई जा चुका है। तो भाई को तो कोई ये नहीं है, लेकिन ये सब आपको दिखाने का नज़ारा था कि आप देख सको, ठीक है ना। आखिर हम दिल्ली आ गए 22 घंटे में। तो दोस्त अभी दिल्ली जंक्शन आ चुका है पूरा दिल्ली का। वो गर्मी कुछ ज़्यादा लग रही है, अब ये पूरा दिल्ली का है मेरे पीछे में। ये एकदम ऐसे ही निकला होता एकदम गरम गरम हवा, बस क्या बताएं ऐसा लगा। तो दोस्तों ये सीढ़ी का कितना भीड़ ज़्यादा हो रहा है दिल्ली के अंदर में आती पूरा भीड़। तो दोस्तों यहाँ कुछ टिकट चेक करें, टीटी चेक हो रहा है। तो दोस्तों अभी आ चुके हैं हम लोग पुरानी दिल्ली और अभी हम लोग जाते हैं लाल किला घूमने के लिए और देखते हैं कि लाल किला में क्या क्या फैसिलिटी है और क्या मिलता है। दोस्तों अभी मैं ब्लॉग यहीं पे कट कर रहा हूँ, देखता हूँ उसमें और क्या नज़ारा।